चलो भाई भैया का पैर हटा ओ बचाओ कैसे बाहर निकलेगा देखते बचाओ बचाओ बचाओ। ओए सामने से तो ट्रेन आ रही है, बचाओ कोई भाई, है, कोई सामने तो से आ रही है बचाओ ट्रेन। इस फौजी का पैर पटरी में फंस गया। बचाओ। इसको तो बचाना मेरे को कोई पड़ेगा। बचा ही नहीं रहा। भाई साहब ये बंदूक यहाँ रख दो, मैं भैया, आपको जल्दी बचाता पैर हूँ। निकालो मेरा। खड़े हो जाओ। चलो निकलो। चल जल्दी आगे चल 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 चल। अरे भाई साहब ये क्या कर रहे हो, मेरे को मेरी बंदूक दो। हाँ देता हूँ तुझे तेरी बंदूक। चल जल्दी जल्दी चल। ये तो उनको नहीं आ रहा। नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दबाएं। प्लीज मुझे